अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं गुल रहमान और मेरा व्हाट्सअप नंबर है 0304 1566 और मेरे शॉप का एड्रेस है पिशावर कारखाना बाजार किराना मार्केट न्यू बी ब्लॉक 21 नंबर शॉप सदाकत इलेक्ट्रॉनिक्स। तो व्यूअर्स, आज हम आपके लिए लाए जापानी हीटर जो सिर्फ गैस पर चलने वाले। ठीक है, ये बिल्कुल 50% में जो 100% में आपको 50% गैस भी आते हैं, तो ये बिल्कुल इस पे काम करते हैं। ये जापानी हीटर है, फुल ऑटोमेटिक है। इसमें मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले ये 613 मॉडल, ये देख लें। ये वाला 613 मॉडल है, बिल्कुल ग्रीन प्लेट है। ठीक है, ये नए वाला है, ओरिजिनल कंडीशन में। अगर आप किसी को चाहिए, किसी हर जगह पूरे पाकिस्तान में हमारा डिलीवरी फ्री है। किस जगह पे चाहिए तो व्हाट्सअप नंबर मेरा स्क्रीन पर शो होगा, आप मेरे साथ कांटेक्ट करें, व्हाट्सअप पर रब्ता कीजिए, आपको उसकी पूरा डिटेल मिल जाएगा। शुक्रिया।